बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद अमीन और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आहद टीवी। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। मेरे पास आज नया चूज़ा जो है वो आ चुका है। जैसे कि आप देख रहे हैं माशाअल्लाह, नया चूज़ा, नई वर्दियाँ, नई चप्पलें डालकर लड़के बिल्कुल रेडी और चूज़ा उतार रहे हैं। आपने गलत साइड पे चाचा शुरू किया चूज़ा उतारना, उधर से शुरू करो ना, गलत साइड से शुरू किया। ये रास्ता बंद कर लोगे अपना तुम लोग। पता नहीं शमीर तो नींद में घूम रहा है शायद। पंखा नहीं चला गया है। क्या बात है, नींद में घूम रहे हो? तो किधर से शुरू करवा दिया है? हाँ, तो वो ऐसे रास्ता बंद कर लेगा अपना, फिर वापस मैंने वापस करवा दिया उनको। हाँ भाई, ओके। दोनों शेडों का इकट्ठा चूज़ा आया है। मैं आपको गाड़ियाँ दिखाता हूँ। ये सेंसर के ऊपर टेबल बैठी हुई थी। सीधा तो करो, ऊपर खड़ा है। हाँ, ये हमारा टेम्परेचर वाला सेंसर है। खींच के काम को। हाँ भाई शमीर, कैसा लग रहा है चूज़ा तुम्हें? एक्टिव है चूज़ा? मुझे तो ओवर ग्रोथ लग रहा है, ओवर वेट है चूज़ा। देखते हैं। अभी तो ढीला ढीला है। अच्छा, तो ये कहाँ से सफ़र करके आया? ये तो कराची से आया है। कराची से है? हाँ, मुझे तो पता, पहले तो यही था कि शायद पंजाब से आएगा। ये कराची से आया है। हैं? ये हाँ भाई खादम, चूज़ा कैसा लग रहा है? अच्छा है? मुझे तो ओवर वेट लग रहा है। तो ये जो चूज़ा है ये 27,000 एक नंबर में होगा और 27,000 2 नंबर शेड में होगा। और दूसरा जो चूज़ा है वो भी पीछे आ रहा है शेड नंबर 3 का। ये तीनों ही एक दिन होंगे। तीनों का वज़न इंशाअल्लाह एक ही दिन हुआ करेगा। उधर हमने 13,500 चूज़ा उतार लिया और 13,500 हम इधर उतार रहे हैं। हमारे पास 27,000 नीचे चूज़ा है और 27,000 ऊपर। इस मरतबा इंशाअल्लाह ताला तीनों शेडों का इकट्ठा ही वज़न हुआ करेगा। हाँ भाई गफूर, कैसा चूज़ा है? अच्छा अच्छा, ओके। तो नीचे वाला चूज़ा जो है ये सारा हमने उतार लिया है। अब हम ऊपर वाला भी उतारते हैं चूज़े। ऊपर ऊपर चलो, ऊपर। 1 2 3 4 गाड़ियाँ आई हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
तो इस शेड में भी चूज़ा आ गया है। इधर भी शुरू कर दिया उतारना। हाँ भाई गोलू, चूज़ा कैसा है? ज़बरदस्त है। क्या लगता है ये क्या करेगा? इंशाल्लाह अच्छा बनेगा फिलहाल। चलो देखते हैं। ये जो नीचे और ऊपर है ये एक ही कंपनी का चूज़ा है। हाँ शमीर, नीचे वाला जो चूज़ा है वो गिनती कर रहे हो कितने क्रेट हैं? सर वो क्रेट है 270 और चूज़ा कितना है? चूजा सर ये बनेगा 27,000। 27,000। चलो सही है। इस गार्ड में बुरे हो गए हैं चूज़े और अभी करेंगे इधर शुरू। हाँ तो चूज़ा हमारा जो है ये शेड नंबर 2 का भी उतर गया है। तो लड़के जो हैं ये गिनती मार रहे हैं चूज़े को। 102 की भर्ती होती है, एक क्रेट में 102 चूज़े होते हैं। लड़कों ने बर्तन लगाने शुरू कर दिए हैं और एक लाइन में आएंगे गार्ड में 15 बर्तन और टोटल लाइनों में यानी कि वहाँ तक जो है वो दोनों गार्डों में एक लाइन में लगेंगे 30 बर्तन। टोटल हम लगाएंगे ये 250 बर्तन। शमीर क्या वज़न आ रहा है? सर वजन आ रहा है 45 46। अरे यार ये तो काफ़ी गिरे हुए हैं इसमें। शेड नंबर 3 का चूज़ा आ गया है और ये जो है ये गत्ते में है। ये गत्ते में आया चूज़ा। पर्दा हटाओ, पर्दा हटाओ थोड़ा सा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हाँ तो चूज़ा हमारा दोनों गार्डों का उतर गया है और ये देखिए ढक्कन जो है ये ऊपर वाले उतार रहे हैं क्योंकि चूज़ा गर्म ना हो जाए। चूज़ा देखें माशाअल्लाह, ये चूज़ा उससे भी अच्छा आया। हाँ तो जो है ये चूज़ा हमने खोलना शुरू कर दिया है। एक नंबर का चूज़ा खोलना शुरू कर दिया है, फिर हम 2 नंबर का खोलेंगे और फिर हम खोलेंगे 3 नंबर का। तो माशाल्लाह इस मरतबा तीनों शेडों का इकट्ठा चूज़ा है। अल्लाह खैर करे, अल्लाह इसे तंदुरुस्ती और खैरोफियत से जो है इसको मंजिल पर पहुँचाए। चलो सही है। क्या वज़न आ रहा है खादम? 44। चलो देखते हैं एवरेज कितनी बनती है। तीन नंबर का भी चूज़ा इन्होंने खोल दिया है। तीनों शेड खोल दिए अल्हम्दुलिल्लाह। इस मरतबा तीनों इकट्ठे आए हैं। तीनों का इंजेक्शन ही होगा एक साथ, तीनों का ही वज़न हुआ करेगा। आवी गहूर, ये चूज़ा कैसा है? ये भी अच्छा है। क्या बात। ओ बनता है, लाइक बनता है ना? ये बनता है, बिल्कुल लाइक बनता है। हाँ ये देखें अभी लड़के जो हैं ये डब्बे निकाल रहे हैं, चूज़ा खोल रहे हैं और देखें इनको पता चल भी गया कि यहाँ से पानी आता है। ये पानी पीना शुरू कर दिया इन्होंने।
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये शेड नंबर 1 का चूज़ा है, जैसे कि आप देख रहे हैं। प्लेट बजा यार। चेक करें माशाअल्लाह। अभी मैं आपको दिखाता हूँ शेड नंबर 2 का भी चूज़ा। अल्हम्दुलिल्लाह शेड नंबर 1 और शेड नंबर 2 ये एक ही कंपनी के चूज़े हैं, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में दिखाया, और एक ही टाइम पे पहुँचे हैं। अभी हम चलेंगे शेड नंबर 2 में, और शेड नंबर 3 का जो चूज़ा है वो अलग कंपनी का है। हाँ तो दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई मोहम्मद मीन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। अभी हम चलेंगे शेड नंबर 2 के अंदर, और उधर भी जाके देखते हैं चूज़ा। ये है हमारा टेम्परेचर 33 पे खड़ा है। एक पंखा जो है हमारा वो टाइमिंग पे चल रहा है। तो मैं आ गया हूँ शेड नंबर 2 के अंदर। चेक करें, चूज़ा सारा चाचा ने उधर इकट्ठा किया हुआ है। बाहर भी आपने टेम्परेचर देखा, और अंदर देखे कितना हैवी टेम्परेचर हुआ है। इतना टेम्परेचर बिल्कुल ही नहीं है। हाँ भाई चाचा, कैसे हो? चेक करें आप चूज़ा माशाल्लाह। ये देखें जितना टेम्परेचर दिखा रहा है, चूज़े ने तो मुंह खोला होना चाहिए था। कितना इजी है चूज़ा माशाल्लाह, बहुत एक्टिव। तो ये चूज़ा जो है ये शेड नंबर 2 का है। तो अभी हम चलेंगे शेड नंबर 3 का भी चूज़ा दिखाते हैं आपको। अल्लाह खैर करे माशाल्लाह। चूज़ा चेक करें, बहुत ही अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब हम चलेंगे शेड नंबर 3 में, और वो भी आपको चूज़ा दिखाते हैं। हाँ तो दोस्तों ये जो है टेम्परेचर चेक करें आप शेड नंबर 3 का 32.7। अभी हम चलते हैं अंदर। हाँ तो दोस्तों ये देखें, ये शेड नंबर 3 का चूज़ा है। ये अलग कंपनी है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि वो एक ही कंपनी से आया चूज़ा दोनों शेडों का, और ये अलग कंपनी है। और ये बंदा भी हमारा अलग कंपनी का है। हाँ भाई जी जी, ठीक है निज़ाम? फर्स्ट क्लास। माहौल कैसा है? वेलकम। ये हमारे पसंदीदा तैयार खड़े हैं ड्यूटी के लिए, शिफ्ट चेंज होने का टाइम हो गया है। तो अब गर्मी का लेवल देखें, ये देखें कितना पसीना आ गया मुझे। बहुत टेम्परेचर होता है अंदर। इस वक्त अंदर का टेम्परेचर जो है वो 33 प्लस है, तो काफ़ी टेम्परेचर होता है। हाँ तो दोस्तों कैसी लगी मेरी आज की वीडियो? उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो लाइक कर दिया करें। इतनी कंजूसी नहीं किया करें यार, क्या है यार, एक लाइक तो करना होता है, तो लाइक कर दिया करें यार। तो आज जिन लोगों ने लाइक किया उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपने भाई मोहम्मद मीन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।